हे गाइस, वेलकम बैक टू दिस ब्रांड न्यू वीडियो। एंड गाइस, काफ़ी दिनों से आप लोग की एक कमेंट आ रही थी कि हाँ फ़नी साउंड्स के ऊपर एक वीडियो लेकर आओ। तो यहाँ पे मैं आप लोग के लिए एक फ़नी साउंड की जो पैक है वो लेकर आ चुका हूँ, जो कि बहुत सारे यूट्यूबर्स अपने वीडियो एडिटिंग या फिर शॉर्ट्स एडिटिंग में यूज़ करते हैं। एंड यकीन मानो यार, ये साउंड पैक है ना, आपके वीडियो एडिटिंग को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना देगी। तो यार इस बात के लिए लाइक वाले बटन को ज़रूर प्रेस कर देना। तो फटाफट से मैं वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूँ। लेकिन एक और चीज़ गाइस, आज के हम अपनी फीचर चैनल को देख लेते हैं। तो गाइस, आज की जो हमारी फीचर चैनल है वो इट्स मी है, तो आप उनके चैनल को जाकर चेकआउट कर सकते हो। एंड एक और चीज़ गाइस, ये जो फ़नी साउंड है ना वो नॉन कॉपीराइटेड है एंड मैंने बहुत सारे न्यूली ऐड भी किए हैं, तो आप लोग चेक कर लेना। एंड कॉपीराइट की आपको कोई भी टेंशन नहीं रहेगी। तो फटाफट से मैं वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूँ। सो लेट्स बिगिन दिस वीडियो। Bruh.